दबा के निकाल दीजिए। ये देखिए, टाइम हो तो आप ढूंढ सकते हो, 1500 में मिल जाएगा। पुरानी गाड़ी है, एक आध बार खुला भी था, मैं ही खोला था इसका पूरा डैशबोर्ड। हे गाइज, वेलकम बैक टू दी चैनल। आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो आज आ गया हूँ मैं फिर से अपनी टाटा विस्टा के पास, और इसमें एक आई है छोटी सी प्रॉब्लम, जिसको करने जा रहा हूँ मैं फिक्स। और फिक्स करने के लिए अपने पास टूल्स है, टपार या टूल किट। काफ़ी दिनों के बाद आप देखे होंगे आगे अपनी तो एक कार खड़ी है, देख सकते हैं। आज मैं अपने गोप्रो में स्टिक भी लगा लिया हूँ। क्या है, माइक नहीं लगाता हूँ, माइक मेरे हेलमेट में सेट है, इस वजह से थोड़ा आवाज़ की जो क्वालिटी है उतनी अच्छी आती नहीं होगी, लेकिन कुछ दिनों के बाद अच्छी आने लग जाएगी। तो ये काम करने से पहले मैं थोड़ा सा और आपको यहाँ पास का ओवरव्यू बताता हूँ। नागपुर में हूँ मैं फ़िलहाल अभी, और अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं वो डिजायर खड़ी है, जिसकी डिलीवरी हमने ली थी। MH31 नागपुर नंबर है, और जिसको देख के मैंने MT15 लिया, जिसको चला के जिससे अपने को इंजॉय मिला है NS200, पल्सर NS200। इसी को जब मैंने चलाया था तभी से मेरे को बाइक का शौक आ गया था। और अब चलते हैं अपनी कार की ओर। यहीं पे मेरी कार पार्क रहती है, यहाँ पे राम मंदिर है। तो अपनी कार में ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम तो है नहीं। और एक चीज़, बम्पर तो मैं ये दिखाता ही रहता हूँ आपको, इसको जल्दी चेंज करूँगा। चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं कि कार में मेरी क्या कमी है। इन्फॉर्मेटिव है, आप सभी को अच्छा लगेगा, वीडियो देखिएगा, मज़ा आएगा थोड़ा बहुत आपको। इसके बाद तो फिर मैं आपको प्रीमियम चीज़ें ही दिखाऊंगा कुछ दिन के बाद। अभी इसको आप लोग देख देख के थोड़ा बहुत इंजॉय करते रहिए। आए है, कार के अंदर आ गया, बढ़िया गर्म है यार, मज़ा आ रहा है इसके अंदर। लुक देखिए कार का, बहुत शानदार एक नंबर वाला लुक आ रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, डैशबोर्ड का पूरा कंसोल है, और इस पे दिक्कत क्या आ रही है, बहुत ज़्यादा हिलता है, ऐसे आवाज़ करता है। तो मेरे को ऐसा लगता है इसकी स्क्रू तो नहीं गिर गया, क्योंकि जब कभी रफली ड्राइविंग मैं किया हूँ तो उसी से दिक्कत आई है। अब सबसे पहले इसको निकालना होगा। तो इसको कैसे निकालेंगे, इसको ऐसे खींच लेंगे बाहर। बाहर आ जा भैया, आहा दर्द कर दिया ओ। और इसको थोड़ा सा ऐसे खींचना पड़ेगा। अभी कैमरा पकड़ने वाला कोई नहीं है, जिस वजह से मैं एक हाथ से ही कर रहा हूँ, और अपना काम जो भी रहता है स्क्रिप्टेड नहीं रहता। आजा भाई, ये तो इजीली बाहर आ जाता है। इसको नीचे साइड से आप दबा के खोल सकते हैं। अब बचेगा अपना मीटर। यहाँ पे 2 स्क्रू लगे हैं, एक स्क्रू यहाँ पे लगा है, एक स्क्रू यहाँ पे लगा है, इनको खोलना पड़ेगा। तो आप सभी को लग रहा होगा छोटी छोटी चीजों के लिए बताओ डैशबोर्ड खोला। डैशबोर्ड नहीं खोल रहा हूँ मैं, केवल ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का ये जो कंसोल है इसको खोल रहा हूँ। स्क्रू मैंने दोनों खोल लिए हैं, यहाँ पास का स्क्रू और यहाँ पास का स्क्रू। अभी फिर मैं बताता जाऊंगा एक तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों स्क्रू इस तरह के लगते हैं। ये बहुत ही इजी है खोलना, बस इसमें आप डरिएगा नहीं, इसको ऐसे सरकाना है इस तरह नीचे से, तो आराम से आ जाएगा। मेरा बताने का तरीका आप सभी को पता है, मैं कैसे आपको बताता हूँ। इसके बाद थोड़ा सा इसका जो ब्लूटूथ डिवाइस मैंने खरीदा है, 150 रुपए का मिलता है, 100-150 का। इससे आपका कोई भी नॉर्मल जो सिंगल डिन स्टीरियो रहता है ब्लूटूथ से कनेक्ट होने लगता है, और वायर आपको लगाना नहीं पड़ेगा। ये ऐसे हिलता है ना चलती गाड़ी में, तो बहुत बेकार लगता है, मजा नहीं आता। तो इसको मैं अंदर से चेक करने वाला हूँ कि दिक्कत क्या है। अब म्यूजिक सिस्टम भी कैसे खोलेंगे, तो सबसे पहले तो ये देख सकते हैं, ये आ जाता है बाहर ये चीज, स्टोरेज बॉक्स जो अपने उसके नीचे रहता है म्यूजिक सिस्टम के। इसके बाद फिर इस म्यूजिक सिस्टम को निकालना है बाहर। तो म्यूजिक सिस्टम को निकालने से पहले अभी मैं आपको बताता हूँ, ये देख सकते हैं, ये भी आ गए, इसमें कपलर रहते हैं, कपलर निकल गए, और ये कुछ ऐसा दिख रहा है। आप सभी को लग रहा होगा कि इतना बस मैंने खोल दिया, अब ये बाहर आ जाएगा। ये बाहर नहीं आएगा अभी तो इसको भी खोलना पड़ेगा, ये नीचे वाला जो कंसोल है। तो इसको, ये पैनल को खोलने के लिए देख सकते हैं बहुत ही इजीली सब कुछ खुल जाता है। लोगों का कंसर्न था कि मैं वीडियो बनाता हूं तो अच्छे से दिखाता नहीं हूं, कैसे खोला कैसे फिट किया। अभी आप देख सकते हैं। अब इस जो पैनल को खोलने के लिए केवल 2 स्क्रू हैं, यहाँ पे देख सकते हैं 2 स्क्रू। तो जिन 2 स्क्रू की मैं बात कर रहा था, एक स्क्रू है, एक स्क्रू यहाँ पे। इसको खोल देने के बाद फिर एक कंसोल आ जाएगा बाहर। कंसोल क्या है, इसको पैनल भी आप बोल सकते हो, लेकिन ऐसे बाहर नहीं आएगा दोस्त। इसमें लगा होता है एक कपलर। कपलर किस चीज़ का होता है, ये होता है ये हजार्ड स्विच का। तो इसको भी आप दबा के निकाल दीजिए। ये देखिए कितना इजीली बाहर आ गया, देख सकते हैं ऐसे कुछ बाहर आ गया। अब इसके जो भी स्क्रू हो गए मैं टाइट करता हूँ, आपको दिखाऊंगा भी। तो ये तो पूरा खुल चुका है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें स्क्रू कहाँ कहाँ पे होते हैं, जिनको देख के आप, और अगर वो ढीले हैं तो टाइट कर दें, अगर टाइट है तो फिर टाइट ही रहने दीजिए। फिर कहीं और प्रॉब्लम होगी जिससे आवाज़ आ रही है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं एक स्क्रू यहाँ पे है, और एक स्क्रू इन तारों के बीच में है। म्यूजिक सिस्टम की जो तारें आई हैं तो यहाँ पे है, वो दिखेगा नहीं अच्छे से, अरे दिख जाए यार भाई। तो यहाँ पे है वो स्क्रू, और ये इसके हैं एसी कंट्रोल पैनल के हैं। बहुत से लोग बोल रहे थे एसी कंट्रोल पैनल हमारा ख़राब हो गया, ये बटन ख़राब हो गई। ख़राब मेरी भी है,
लेकिन ये चल रहा है और नया बहुत महंगा आता है। यूज्ड में लेने जाएंगे तो मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए चाहिए टाइम हो तो आप ढूंढ सकते हो, 1500 में मिल जाएगा। तो इन स्क्रू को मैं टाइट करके देख लेता हूँ, अगर ढीले होंगे तो ठीक है, नहीं वापस फिर इस पैनल को लगाता हूँ और फिर म्यूजिक सिस्टम वगैरह को देखता हूँ कि दिक्कत क्या है उसमें। अभी इसके जो भी 2 स्क्रू थे उसको मैंने अच्छे से टाइट कर दिया, क्योंकि आवाज़ केवल यहीं पास बस से आ रही थी, तो मेरे को लगा स्क्रू शायद ढीले हो गए हो, इतनी पुरानी गाड़ी है। एक आध बार खुला भी था, मैं ही खोला था इसका पूरा डैशबोर्ड, शायद उसी की वजह से मेरे को लगा ढीला रह गया हो। तो अभी मैं इसको टाइट तो कर दिया हूँ, टाइट तो पहले से ही थे। अब पैनल में दोबारा लगाता हूँ, तो पैनल लगाने के लिए कुछ भी नहीं, बहुत सिंपल है, देख सकते हैं ऐसा कुछ है, जैसे जैसे निकाले हैं उसी तरह आप लगा सकते हैं। और ये एसी वेंट आप देख सकते हैं कुछ ऐसे दिखते हैं पीछे से, तो इनको आप आराम से इजली यहाँ पे डाल दीजिए। एक हाथ से उतना वो बनता नहीं है, बाकी जब आप 2 हाथ लगाएंगे तो अच्छे से काम हो जाएगा। ये देखिए, तो ये बैठ गया, थोड़ा सा कहीं पे डिस्टर्ब हो रहा है, तो ये अच्छे से बैठ चुका है। और यहाँ पे क्लैम्प्स भी रहता है, ये देखिए एक क्लैम्प्स रहता है, तो इनके साथ ही फिट हो चुका है। ये 2 क्लैम्प थे, अब यहाँ पे स्क्रू लगा दूंगा और 2 स्क्रू नीचे लगा दूंगा। स्क्रू लगाने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ इनको कैसे फिट करता हूँ। ये देखो, बोल दो, अब बोलो, अब बोलो। ये देखो, अभी तक हल्ला कर रहे थे, कैमरे को देख के भाग गए। तो आप देख सकते हैं इस पैनल को मैंने फिट कर दिया। इसके एक स्क्रू, एक ए स्क्रू और 2 स्क्रू यहाँ पास रहते हैं। ए वाले स्क्रू कंट्रोल पैनल के हैं, एसी कंट्रोल पैनल के, तो इनको कुछ नहीं करना है, बस 2 स्क्रू इधर के 2 स्क्रू इधर के टाइट कर दिया। अभी बढ़िया हो गया। अभी क्या लगाना बाकी है, मीटर वाला, तो ये देख सकते हैं इसको लगाना बाकी है। इसको कैसे लगाएंगे, जैसे निकाले हैं उसी तरह ये भी लग जाएगा, बहुत ईजिली लगेगा। मैं दिखाता हूँ आपको। अब एक हाथ से जब काम करना होता है तो उतना सही ढंग से बनने, बाकी अगर डबल हाथ लग जाए तो फिर काम अच्छे से हो जाता है। ये देखिए, तो ये परफेक्ट बैठ चुका है और कहीं से कोई गैप नहीं। इधर देखिए, ना कोई आपको स्क्रू ड्राइवर लगाने की ज़रूरत है, ना कोई आपको इनके कंट्रोल जो पैनल्स है इनको खोलने के लिए आपको कोई भी टूल की ज़रूरत है। बस ऐसे ही बहुत ही इजीली निकल आते हैं। तो अगर ट्रिक से निकालेंगे तो, और अगर ट्रिक नहीं जानते हैं तो सब तोड़ डालेंगे, यही होगा। तो अब इतना काम हो गया, इसके बाद इस वाले भी पैनल को लगा देते हैं, क्योंकि इसका भी कोई काम नहीं है, ये भी चलता है उसी तरह, मतलब इसमें भी कोई स्क्रू नहीं लगता, बस इसको ऐसे लगा सकते हैं आप, तो ये भी बहुत इजीली बैठ जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये भी बहुत इजीली बैठ गया, इसमें भी किसी प्रकार का गैप कुछ भी नहीं। अब बचा क्या, बचा है ये कनेक्शन करना। तो इसका कपलर तो हम लगा देते हैं, हजार्ड वाला, इस कपलर को लगा देते हैं, इसके बाद म्यूजिक सिस्टम लगाते हैं। और ये रहा है अपना सोनी का म्यूजिक सिस्टम। इसकी जगह मैं टच स्क्रीन भी लगा सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि बहुत महंगा आता है, 4000, 4500, 5000 में 1 नंबर का आता है। लेकिन जो साउंड क्वालिटी है सोनी का म्यूजिक सिस्टम देता है, ब्रांड, और सोनी के ही पूरे स्पीकर लगे हैं, बड़ा मज़ा आता है। और मैं चाइनीज जिनके मैं लगा देखा हूँ ना, अच्छे से मेरे को मालूम है कि वो कितना बढ़िया वर्क करते हैं। इस वजह से मैं इसी को यूज कर रहा हूँ और बहुत बढ़िया है। और गाड़ी भी पुरानी है यार, इस पर कौन सा आप 7 इंच का लगवाएंगे, अच्छा रहे पायनियर का रहे, सोनी का रहे, और बहुत अच्छे क्वालिटी के आते हैं। अगर दोबारा कभी दिल्ली जाता हूँ तो वहाँ से लेके आऊँगा मैं और फिर अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करूँगा। उस ज़माने का ये 4000-4200 रुपये का था, आज से 10 साल पहले का, तो इसलिए मैं इसकी थोड़ा रिस्पेक्ट करता हूँ, आप लोग समझ सकते हैं। तो अब इसमें केवल 2 कनेक्शन है, एक ये लगाना बाकी है इसका कपलर, और एक एंटीना वाला। और यहाँ पे 10 एम्पियर का फ्यूज लगा है, ताकि अगर कोई दिक्कत होती है, शॉर्ट सर्किट होता है, सबसे पहले फ्यूज जाए, ये नहीं कि आपका म्यूजिक सिस्टम ही चला जाए। इसको लगाते हैं तो यही मेरे को लगता है दिक्कत कर रहा है, क्योंकि इसके जो ये क्लैम्प्स है ना, ये अच्छे से वो नहीं कर रहे हैं, ये थोड़ा हिल रहा है इस पर। तो इसको पहले मैं बना लेता हूँ, इसके बाद ही फिर इसमें फिट करता हूँ। तो अभी जो एक चीज़ मैंने नोटिस किया, बहुत टाइम से मैं परेशान था कि हर एक स्क्रू तो मैंने अच्छे से टाइट कर दिया, म्यूजिक सिस्टम भी बढ़िया बना दिया, लेकिन मैं देख रहा था कि ये चीज़ अच्छे से फिट नहीं हो रहा था। फिर मैंने इसको देखा कि ये टूटा हुआ है। और ये फिट कहाँ पे होता है, देख सकते हैं अंदर 2 बॉक्स दिख रहे हैं छोटे छोटे, इन बॉक्स में ये फिट होता है अच्छे से जब फिट हो जाता है तो फिर ये हिलता डुलता नहीं है और आवाज़ भी नहीं आती। तो ये किसी कारण बस टूट गया, जिससे दिक्कत आ रही थी। तो अभी मैं इसको फिक्स करने की कोशिश करूँगा।
किसी चीज़ से फिक्स करूँगा तो इससे भी मान के चलिए कि रैटलिंग नॉइज आ सकती है। और रैटलिंग नॉइज जब आती है ना तो मज़ा नहीं आता। तो देखिए एक ऊपर भी है, अगर आप म्यूजिक सिस्टम चाहें तो ऊपर लगा सकते हैं और चाहें तो नीचे भी लगा सकते हैं इधर, क्योंकि ये बॉक्स दोनों है, मतलब यहाँ पे यहाँ भी है यहाँ भी है। तो इसको चाहे तो आप ऊपर लगा दीजिए ऐसे, और चाहे तो आप नीचे लगा दीजिए, आपको मतलब जहाँ कंफर्टेबल लगे वहाँ पे लगा सकते हैं। ये जो टूटा था इसको भी मैंने अच्छे से बना लिया है, देख सकते हैं आप, कहीं से कोई डिस्टर्ब नहीं है और एकदम स्ट्रेट है। और इधर जो इसमें तारें लगती हैं तो वो भी प्रॉपर क्लैंप के साथ लगती है, मतलब क्लैंप ऐसे कि इसमें वो होती हैं, पिन होती हैं, तो आपस में इनको फिर बॉडी के साथ अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ, और एक एंटीना का वायर आ गया और इधर ये मेन कपलर का वायर आ गया। तो देख सकते हैं इधर भी बढ़िया है जैसे है। यहाँ पे ये चीज़, इस पर हम इसको फंसा देते हैं, ऐसे देख सकते हैं ये भी फंस गया। तो मैं पूरा जेन्युइन तरीके से कर रहा हूँ ताकि अब आवाज़ न आए। और ये मोबाइल से शूट हो रहा है और लाइट जली है तो इस पर काफ़ी गंदी दिख रही है गाड़ी, इसके एसी वेंट वगैरह। नॉर्मल आंखों से जब देखते हैं तो उतना गंदा नहीं दिखता, लेकिन जब इससे देख रहे हैं ना तो काफ़ी गंदा दिख रहा है। तो सबसे पहले अब हम इसी को लगाएंगे। तो इसको तो मैं नीचे ही लगाता हूँ क्योंकि मोबाइल चार्ज करने के लिए सही रहता है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, जो जितने भी तारे हैं इनको पूरा अंदर ऐसे समेट दीजिए। तो क्या है, दोनों ये बॉक्स दिखने लग जाएंगे जिस पे जाएगा, ये सेट होता है इस पे। और इसके बिना इसको कहीं पे भी ऐसे मत अटकाइए। और इसमें भी देख सकते हैं ऐसा कुछ बना होता है, जिस साइड उठा हुआ भाग रहता है ये वाला, इसको आपको ऊपर रखना है। और जिस साइड प्लेन रहता है अंदर साइड एक खांचे टाइप, क्योंकि यहाँ पे बना भी है, यहाँ पे देख सकते हैं, और ये भी इस साइड बना है, तो इसको ऐसे लगाना होता है। तो अभी मैं आपके सामने लगा रहा हूँ, देखिएगा गौर से एकदम। तो ऐसे कुछ इसको डालना है, वहाँ पर देख सकते हैं वो सेंटर में जा रहा है, मतलब होल में अच्छे से जाना चाहिए। और इसमें भी खांचे होते हैं, अभी थोड़ा मैं एक हाथ से कर रहा हूँ तो अभी ये थोड़ा फिट तो हो गया है अच्छे से, लेकिन अभी भी ये ऐसा लगता है कि बहुत इजीली बाहर आ जाएगा, नहीं आ रहा है, मतलब ये फिट हो चुका है, थोड़ा कहीं पे अटक रहा है। तो इसको भी मैं बना देता हूँ अच्छे से। इधर का खांचे से, इधर जो खांचा है इसका अच्छे से नहीं बैठा है, तो इसको भी देखना पड़ेगा। जैसे इस साइड का बैठ गया है, इस साइड का नहीं बैठा है, मतलब तारों की वजह से मेरे हिसाब से उलझा है। तो तारों के पहले मैं निकालता हूँ ऊपर और फिर इसके बाद इसको फिट करता हूँ। बाकी ये फिट हो चुका है, ये देख सकते हैं। अब ये नहीं आएगा बाहर और आवाज़ भी नहीं कर रहा। पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था क्योंकि यहाँ से टूट गया था। जब ये टूट गया तो फिर ये आवाज़ करने लग गया। वही मैं सोचता था इतना ज़्यादा आवाज़ क्यों कर रहा है, और ये आवाज़ बहुत इरिटेटिंग थी, इसीलिए मैं इसको सही करने चला आया। अभी ये 2 कपलर बचे हैं, एक कपलर है और एक एंटीना वाला कनेक्शन है। तो किस में लगेगा, म्यूजिक सिस्टम में। तो म्यूजिक सिस्टम में निकाल लेता हूँ, इसको भी बढ़िया मैंने अच्छे से बनाया है। मतलब ये थोड़ा सा आवाज़ कर रहा था, पुराना हो गया है, आप सभी को मालूम है। तो एंटीना वाला जो कनेक्शन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे लगेगा। तो एंटीना वाला कनेक्शन यहाँ पे लगता है एंटीना वाला कनेक्शन, और यहाँ पे लग जाएगा कपलर। तो हर एक छोटी सी छोटी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये कपलर भी मैंने लगा दिया, एक कपलर ये मेन वाला लगा दिया और एंटीना वाला कनेक्शन कर दिया। आप लोगों को अगर कंफर्म ना हो कि सही बना है कि नहीं, कभी गलती से खोल लिए हैं, तो फिर एक बार आप चाबी लगा के इसको चेक भी कर सकते हैं बाहर। जैसे कि मैं आपसे बोल रहा था कि अगर आपको कंफर्म नहीं हो रहा है तो आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह आप चाबी लगा के बाहर ही चेक कर सकते हैं कि म्यूजिक सिस्टम का जो पूरा कनेक्शन है वो अच्छे से हुआ है कि नहीं। अब इसको अंदर कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कैमरा पकड़ने वाला कोई नहीं है, इसलिए मैं कैमरे को रखता हूँ नीचे और थोड़ा करके मैं दिखाता हूँ, क्योंकि जो इसकी क्लिप है ना इसको दबाना पड़ेगा दोनों साइड से। जब ये अंदर जाएगा तो इसको दबाना पड़ेगा। तो क्लिप से तो मैंने दोनों अंदर दबा दी, इस साइड की भी और इस साइड की भी क्लिप अंदर दबा दी। अब इसको अंदर पुश करना है तो ये अंदर चला जाएगा और ये हिले डुलेगा नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं ये प्रॉपर तरीके से लग गया है और अब इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अब ये बढ़िया काम करेगा, अब हिलेगा डुलेगा भी नहीं। बहुत अगर यहाँ पे देख सकते हैं गैप ज़्यादा हो गया, क्योंकि इसके अंदर को जो टूटा था वो थोड़ा उतना अच्छे से तो बन नहीं पाया, इस वजह से हल्का सा गैप ज़्यादा है। इसको भी फिर आने वाले टाइम पे मैं बना दूंगा, इस गैप से लेना देना क्या है। म्यूजिक सिस्टम बढ़िया बन गया। बाकी मेरा तो काम हो गया है। वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।